जब हमने पहाड़ों की शांति को अपने कदमों से तोड़ दिया, तब उस शांति ने भी हमसे अपना रिश्ता तोड़ दिया। ज़मीन फिसली, पहाड़ चिल्लाने लगे, हर लैंडस्लाइड में अब सिर्फ एक चीख है और एक खामोश वार्निंग। और जब आसमान का सबर टूट गया तो हर क्लाउड बर्स्ट एक ब्लास्ट बन गया। वो बूंदें नहीं थी, वो नेचर का गुस्सा था। जो पानी कभी ज़िंदगी देता था, आज वो हमारी गलतियों का सबूत बन गया। पर अब भी वक्त है, अगर हमने सीख ली तो शांति वापस आ सकती है। वही पहाड़, वही सुकून, फिर से जीवन बन सकता है। गलतियाँ हमारी थी, पर सुधार भी हमसे ही शुरू होगा।